हाउ टू फिक्स व्हाट्सएप वॉइस चैट नो साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है व्हाट्सएप के अंदर पे वॉइस चैट रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर आपका जो यहाँ पे माइक्रोफोन ऑप्शन है अगर काम नहीं कर रहा है तो आपको कैसे सॉल्व करना है, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ जब आप दोस्तों किसी को सेंड करते हैं कोई चैट, तो यहाँ पर दोस्तों क्या होता है, आपका वॉइस वो दूसरा बंदा सुन नहीं पाते। ठीक है, आप यहाँ पे बोलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपका जो वॉइस है उसको डिटेक्ट ही नहीं करता है आपका व्हाट्सएप के माइक्रोफोन, या फिर आपके वॉइस चैट काम नहीं करते। तो यहाँ पर दोस्तों दो तरीके से प्रॉब्लम हो सकते हैं या फिर और भी प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि मान लीजिए व्हाट्सएप में बग्स का इश्यू हो सकते हैं, आपके माइक्रोफोन ख़राब हो सकते हैं, आपके मोबाइल पे हार्डवेयर इश्यू हो सकते हैं। ठीक है, और व्हाट्सएप बग प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो इनको फिक्स करना होगा। तो पहले तो हमें दोस्तों यहाँ पे कॉन्फर्म करना पड़ेगा कि वाकई में हमारा जो यहाँ पे माइक्रोफोन है वो हार्डवेयरली ख़राब हुआ है या फिर व्हाट्सएप में बग का इशू हो रहा है। ठीक है, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, सॉल्यूशन को करें, सॉल्व कीजिए अपना प्रॉब्लम। वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आप दोस्तों किसी को कॉल करके बात करके देख सकते हैं अगर आपको माइक्रोफोन चेक करना है, या फिर आप स्क्रीन रिकॉर्डर यूज़ कर सकते हैं मेरी तरह। यहाँ पे आप स्क्रीन रिकॉर्डर डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, डियो रिकॉर्डर या फिर आप डाउनलोड कर सकते हैं एजी स्क्रीन रिकॉर्डर, दोनों में से कोई भी डाउनलोड कीजिए, रिकॉर्ड करके देखिए। अगर आपका वॉइस रिकॉर्डिंग दोस्तों वाकई में नहीं हो रहा है, या फिर आप यहाँ पे ये कर सकते हैं कि आप डायरेक्टली अपना जो रिकॉर्डर है, आप कुछ भी डाउनलोड करने की ज़रूरत भी नहीं है। ठीक है, यहाँ पर आपका जो रिकॉर्डर है इसको ओपन करें, प्ले कीजिए और यहाँ पर आप क्या कीजिएगा, आप बात करके देखिए। ठीक है, कि आपका वॉइस डिटेक्ट हो रहा है या नहीं। अगर काम कर जाते हैं, वॉइस कैच हो जाते हैं, वॉइस को रिकॉर्ड कर पाता है आपका मोबाइल, यानी कि आपका माइक्रोफोन काम कर रहा है, आपके व्हाट्सएप में ही प्रॉब्लम है। लेकिन मान लीजिए आपके रिकॉर्डर में भी वॉइस काम नहीं कर रहा है, कॉल पे भी वॉइस काम नहीं कर रहा है। ठीक है, यानी कि आपका हार्डवेयरली माइक्रोफोन ख़राब हुआ है। तो कुछ सॉल्यूशंस आपको मोबाइल पे भी करना पड़ेगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम ऐप सॉल्यूशन से लेके मोबाइल सॉल्यूशन कंप्लीट यहाँ पे करेंगे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस की मदद से। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है, व्हाट्सएप को अपडेट करना है, उसके बाद रिस्टार्ट कर देना है मोबाइल को। ठीक है, रिस्टार्ट या तो फिर सेफ मोड पे आप रिबूट कर लीजिए। पावर बटन पे 2 सेकेंड प्रेस करके रखने से आपको से रिबूट टू सेफ मोड मिल जाएगा। रिस्टार्ट कीजिए या फिर रिबूट टू सेफ मोड कीजिए, दोनों में से एक कर लीजिए। उसके बाद आप एक बार दोबारा से व्हाट्सएप अपडेट करने के बाद में ट्राई करके देखिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप एंड नोटिफिकेशंस पे जाना है, उसके बाद व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है, फोर्स स्टॉप कर देना है, परमिशंस पे जाना है, माइक्रोफोन का ऑप्शन यहाँ पे मिलेगा, उसको डिनाई करके बैक करना है। उसके बाद माइक्रोफोन को ओपन कर देना है, उसके बाद बैक करना है। ठीक है, एंड देन एक बार दोबारा से रिसेंट बटन पे क्लिक करें और व्हाट्सएप आपका यहाँ से जो है रिमूव कर दीजिए। व्हाट्सएप को रिसेंट बटन से व्हाट्सएप को बंद कर दीजिए। उसके बाद व्हाट्सएप में जाइए और फिर एक बार आप वॉइस मैसेज सेंड करके देखिए। अगर दोस्तों इस बार प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो ठीक है, अगर इस बार भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो यहाँ पर आपको सेटिंग पर दोबारा से जाना है, ऐप एंड नोटिफिकेशंस पे जाना है। ठीक है, और व्हाट्सएप का जो डेटा है उसको क्लियर कर लीजिए। लेकिन दोस्तों अगर आपको व्हाट्सएप डेटा क्लियर करने का मन नहीं है इतना जल्दी, तो आप सिस्टम पर जाइए और सिस्टम को अपडेट कीजिए। ठीक है, सिस्टम अपडेट करने के बाद भी दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है कई बार सॉल्व हो जाते हैं, खुद से भी मैंने एक्सपीरियंस करके देखा है। तो आप ये सॉल्यूशन सबसे पहले करके देखिए। उसके बाद बाय एनी चांस अगर सॉल्व नहीं होते हैं प्रॉब्लम, तो फिर आप जा सकते हैं ऐप एंड नोटिफिकेशंस पे, व्हाट्सएप में जाके व्हाट्सएप का स्टोरेज ओपन करें, क्लियर स्टोरेज करके ओके कर दे। ये करने से पहले आप व्हाट्सएप का बैकअप वगैरह ले लीजिएगा,
क्योंकि इससे सब कुछ डिलीट हो जाते हैं। ठीक है, सो ये करने के बाद परमिशंस पे जाना है, सारे परमिशंस अलाउ कर देना है, उसके बाद बैक करना है, मोबाइल को रिस्टार्ट करना है, फिर चेक करके देखना है, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। बाय एनी चांस सारे सॉल्यूशन कर लिया फिर भी प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप यहाँ पे जा सकते हैं रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग की तरफ। ठीक है, तो इरेज ऑल डेटा पे जाके इरेज करने की कोशिश करें आपके मोबाइल को। अगर आप इरेज करने चाहते हैं आप कर लीजिए, अगर आपको टेक्नीशियन की मदद चाहिए तो आप वो फॉलो कीजिए। ठीक है, तो लास्ट ऑप्शन आपके पास बच जाते हैं सारे सॉल्यूशन करने के बाद में, इरेज डेटा या फिर टेक्नीशियन। क्योंकि दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है हार्डवेयरली हुआ होगा, तो फिर आप मोबाइल को रीसेट करने से भी कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है, मोबाइल को रीसेट करने से भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि आपका माइक्रोफोन हार्डवेयरली ख़राब हुआ है, तो उसको चेंज करना पड़ेगा। जब तक चेंज नहीं होगा माइक्रोफोन काम नहीं करेगा। ठीक है, सो आपको यहाँ पर सिंपली ये सॉल्यूशन को फॉलो कर लेना होगा, एंड देन जाके आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।